अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपके लिए लाए हैं चिकन मीट बॉल्स राइस। ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और बहुत ही इजी है बनाने में। आज बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ, मैं थोड़ा बिज़ी हो गई थी। चिकन मीट बॉल राइस के लिए हमको चाहिए होगा बासमती राइस, हमने आधा किलो लिया है। आधा किलो चिकन का कीमा लिया है। इसमें हमने सारे मसाले डालकर इसको बारीक सा ग्राइंड कर लिया है। मैं मसाले भी आपको बताऊंगी। सबसे पहले मैं बताऊंगी राइस में जो जो मसाले जाते हैं वो मसाले। 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा पाउडर, लौंग इलायची, 1 टेबल स्पून नमक, आधा टेबल स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून शाज़ीरा। ये सारे मसाले राइस में जाएंगे। 2 से 3 हरी मिर्च को हमने मोटा मोटा सा काट लिया है। हैंडफुल हमने लिया हरा धनिया। 1 कप लिया है फ्रोज़न मटर। 1 कप खाने का कुकिंग ऑयल। चिकन के कीमे में मैंने ये मसाले डाले हैं। क्रश चिल्ली 1 टेबल स्पून, लाल चिल्ली पाउडर 1 टेबल स्पून, काली मिर्च आधा टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून गरम मसाला, आधा टेबल स्पून नमक। इन सब मसालों को हमने चिकन में डालकर बारीक सा ग्राइंड कर लिया है, एकदम बारीक सा पेस्ट कर लिया है। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। कभी कभी आप बोर हो गए होंगे, कभी मेहमान आ जाएं, कभी ज़्यादा से कुछ खाने का दिल नहीं करता हो, अगर कोई खाने से मन भर गया है तो ये एकदम लाइट वाले चावल बनाकर ट्राई करें, बहुत ही मज़े के बनते हैं। हम ये सब मसाले डालकर चिकन में बारीक सा ग्राइंड कर लिया है। अब इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे, एकदम छोटे छोटे वाले बॉल बनाएं। आधा किलो बोनलेस के चिकन में ढेर सारे चिकन मीट बॉल बनेंगे। हमने सारे चिकन मीट बॉल्स बना लिए हैं। अब एक पतीला लेंगे, पतीले में 1 कप पानी डालेंगे। अब ये पानी गर्म होने लगे तो सारे चिकन के हम बॉल्स डाल देंगे। इस पानी में इसको अच्छी तरह से बॉयल होने देंगे। चिकन मीट बॉल बॉयल होना शुरू हो चुके हैं। अब इसको 1-2 चम्मच हम इसको हिलाएंगे। ये जो भी पानी है इसमें अच्छी तरह से बॉयल होने लगे और पानी सारा ड्राई होने लगे, तब तक हम इसको इसी तरह से पकाएंगे। अब हम 1 चम्मच खाने का कुकिंग ऑयल डालेंगे। इसी कुकिंग ऑयल में हम चिकन मीट बॉल्स को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे जब तक इसका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। हम गैस को मीडियम पे रखा है। ये थोड़ा हल्का सा कलर चेंज करने लगे तब तक हम इसको भूनेंगे। अब ये हल्का सा कलर चेंज करने लगे हैं। अब मैं इसमें डालूँगी लौंग और दालचीनी के 2 टुकड़े। अब मैं इसमें डालूँगी मसाले, हल्दी, शाज़ीरा, धनिया पाउडर, नमक। इन सब को अच्छी तरह से हम भूनेंगे। इन सब सारे मसालों का कच्चापन ख़त्म होने तक हम इसको इसी तरह से भुनाएंगे। वाटर डालकर भुनने से भी क्या है, हमारे मसाले नीचे नहीं लगेंगे। इन सब मसालों की अच्छी भुनाई करेंगे। यकीन जाने ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही सिंपल बनने वाले चिकन मीट बॉल राइस हैं ये। अब इसमें 1 टेबल स्पून देसी घी डालूंगी। इसका फ्लेवर और उसकी खुशबू से भी हमारे चावल बहुत ही मज़े के बनते हैं। मसाला और कीमे के हमारा कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। इन सब को अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है। मैं अब इसमें पानी डालूंगी। आधे किलो चावल के लिए आधा लीटर पानी डाल लिया है। इन सब को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद मैं इसको ढककर रख दूंगी जब तक हमारा वाटर बॉईल ना हो जाए। आप आपके चावलों के हिसाब से पानी डालें। अब पानी में उबाल आने चुका है। इसमें हम डालेंगे चावल। चावल का पानी निकाल कर हम इसको डालेंगे। चावल डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसको 1 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। 1 मिनट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे ग्रीन बीन्स। ये फ्रोज़न है, आपके पास फ्रेश हो तो भी आप डाल सकते हो, ये एडिशनल है, आप चाहे तो डाल सकते हो। मुझे ये बहुत पसंद है इसलिए मैंने इसमें डाला है। ये बहुत मज़े के लगते हैं इसमें, चावल, कीमा और मटर। अब इसके साथ हम डाल देंगे हरा धनिया और हरी मिर्च। अब ये सब डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पानी अच्छी तरह से ड्राई होने के बाद हम इसको 2 मिनट के लिए दम पे लगा देंगे। दम पे लगा के 2 मिनट हो चुके हैं। आप इसका कलर येलो कलर और चिकन का कीमा बासमती राइस और मटर के साथ, दही के रायते के साथ अब इसको ट्राई ज़रूर करें। चिकन मीट बॉल की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए।
अगर नए नए वीडियो के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हो। अल्लाह हाफिज़।